दही लगाया और है ना मास्क भी लगाया, फिर भी मेरी ड्राई स्किन ठीक होने का नाम ही नहीं ले रही। इसलिए आई स्विच टू समथिंग दैट एक्चुअली मेक सेंस एंड दैट्स दिस डर्मेट फॉर्मुलेटेड हाइड्रेट एंड नरिश मास्क बाय स्किन क्यू। मतलब सिरामाइड्स फॉर बैरियर, स्क्वालिन फॉर डीप नरिशमेंट एंड hyaluronic एसिड फॉर हाइड्रेशन। बेसिकली जो DIY कर रहा था बट क्लिनिकली, एंड इट लिटरली गिव्स 187% इंस्टेंट हाइड्रेशन। माई स्किन फील्स सो मच मोर प्लम्प। बस 15-20 मिनट, लाइट वेट जेल है, नो चिप चिप, नो इरिटेशन। आफ्टर रिंजिंग लुक एट दिस ग्लो, सॉफ्ट, हाइड्रेटेड एंड finally not patchy. Dermat great results without dermat bills. It's just $569. Link in bio.